देख तो लू कहीं से है। आ रही इसमें से आवाज। छेड़े ना। हाँ इसमें से, इसमें नीचे से आ रही, ऊपर से आ रही। इसमें से है, इसके मुंह में से है। देख देख टंकी खोलो, बंद हो जाएगी ना खोलना। साढ़े इसमें से आ रही है। कान लगा। कहाँ पे है? तो इसमें सारी। अबे इसका क्या मैटर है इसमें से? छेड़े ना कुछ भी। कुछ एनर्जी का पता चल सकता है। ये तो बिना एनर्जी के पावर मिल रही है भाई, हॉर्न पावर से बचता है। हाँ ये तो बिना एनर्जी के पावर आ रही नहीं। और यहाँ पर बहुत तेज आ रही है आवाज। इसमें से आ रही भाई, इसमें से आ रही। वैज्ञानिक को बुलाओ, कुछ वैज्ञानिक इसका काम देख के यहाँ तो खोज हो सकती है। तुम्हारा घर दिमाग हो सकेगा बेटा।